इट मॉम में आप सभी का स्वागत है। आरव 6 मंथ्स का था और उस टाइम दिवाली थी जब उसे पहली बार ड्राई कॉफ यानी कि सूखी खांसी हुई थी। खांसी कैसी भी हो बच्चे के लिए पेनफुल होती है, लेकिन ड्राई कॉफ जो है बहुत ज़्यादा पेनफुल हो जाती है। उस टाइम दिवाली थी, पेंट चल रहा था जिसकी वजह से आरव को जो है ड्राई कॉफ हो गई थी एलर्जी की वजह से। वो 10 to 15 मिनट्स खांसता रहता था, बहुत ही पेनफुल दिन थे वो। तो आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी ड्राई कॉफ के क्या क्या रीजंस हो सकते हैं और ऐसे कौन से घरेलू उपचार हैं जिन्हें आप अप्लाई करके बच्चे को ड्राई कॉफ से निजात दिला सकते हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ड्राई कॉफ के क्या क्या रीजंस हो सकते हैं। सबसे पहला रीज़न है वेदर चेंज। आप देख रहे होंगे जैसे ही वेदर चेंज होता है बच्चों को सर्दी लग जाती है, स्पेशली मानसून में या विंटर्स में बच्चों को सर्दी लग जाती है और सर्दी के साथ ही खांसी होना भी एक आम बात है। तो ड्राई कॉफ का एक रीज़न ये हो सकता है। दूसरा रीज़न ये हो सकता है पॉल्यूशन। मेट्रो सिटीज़ में, इनफैक्ट छोटे शहरों में भी आजकल पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो गया है जिसकी वजह से बच्चों को ड्राई कफ हो जाती है। साथ ही साथ अगर पेंट चल रहा है तो भी बच्चों को ड्राई कफ हो जाती है। जैसे मैंने आरव के केस में बताया था, पेंट से बच्चों को एलर्जी होती है जिसकी वजह से उन्हें सूखी खांसी हो जाती है। थर्ड रीज़न हो सकता है फ्लू। फ्लू में भी सूखी खांसी होना एक आम बात है। देखा गया ये अपने आप ठीक हो जाता है। पहले क्या होगा, बच्चे को सूखी खांसी होगी जो कि फिर गीली खांसी में कन्वर्ट होती है और उसके बाद ठीक हो जाती है। तो ये हो गए सारे रीजंस जिसकी वजह से आपके बच्चे को ड्राई कफ हो सकती है। हमने रीजंस की बात कर ली है, अब हम जान लेते हैं कुछ घरेलू उपचार जिनसे आप अपने बच्चे को सूखी खांसी से निजात दिला सकते हैं। सबसे पहले आता है फीडिंग मिल्क। अगर आपका बच्चा ब्रेस्ट फीड कर रहा है तो उसको ब्रेस्ट फीड दे। रीज़न इज़ ड्राई कॉफ में क्या है, खांसने की वजह से बच्चे का गला सूख जाता है। तो अगर आप उसको ब्रेस्ट फीड देंगे तो उसका गला जो है वो गीला होगा, उसको रिलैक्स मिलेगा। अगर आप बच्चे को ब्रेस्ट फीड नहीं करा रहे हैं तो आप बच्चे को फॉर्मूला मिल्क भी दे सकते हैं, बॉटल आप इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप ऐसा करेंगे तो बच्चे का जो गला है वो गीला रहेगा जिसकी वजह से कफिंग जो है, खांसना उसका थोड़ा कम हो जाएगा। साथ ही साथ जो उसको पेन होता है, जो गला सूख जाता है, उसमें भी थोड़ा सा आराम मिलेगा। टिप नंबर 2, अगर आपके बच्चे को सूखी खांसी हो गई है तो आपको उसको स्टीम बाथ देना है। इसके लिए आप क्या करें, पहले अपने बाथरूम का गीज़र ऑन कर दें। जब पानी गर्म हो जाए तो टैप या शावर को चलाकर आप छोड़ दें और बाथरूम का दरवाज़ा उसे बंद कर दें। इससे क्या है, पूरे रूम में, बाथरूम में जो है भाप जमा हो जाएगी। उसके बाद अपने बच्चे को आप ले जाएं। जब बच्चा उस भाप को लेगा तो उसकी नाक जो है वो खुल जाएगी और उसको कॉफ में आराम मिलेगा। टिप नंबर 3, अगर आपके बच्चे को बार बार खांसी उठ रही है और वो सो नहीं पा रहा है तो आपको क्या करना है, उसके सिर के नीचे एक छोटी सी तकिया या फिर चुन्नी को गोल करके उसके सिर के नीचे रख लें। इससे क्या होगा कि उसकी नाक बंद नहीं होगी जिसकी वजह से वो आराम से सो पाएगा। क्योंकि नाक बंद होती है तो बच्चों को खांसी भी उठती है। तो अगर आप ऐसा करेंगे तो नाक खुली रहेगी और बच्चे को खांसी भी नहीं होगी, तो वो आराम से सो पाएगा। तो नो मैटर आपके बच्चे को ड्राई कॉफ है या वेट कॉफ है, ये वाली टेक्निक आप ज़रूर ट्राई करें। टिप नंबर 4, अगर आपके घर में एक छोटा बच्चा है तो ह्यूमिडिफायर ज़रूर खरीदें। रीज़न इज़, अगर एयर ड्राई होगी तो बच्चों के बॉडी में जो बलगम होती है वो सूख जाती है जिसकी वजह से उन्हें सांस लेने में तकलीफ़ होती है और फिर खांसी उठती है। ये ह्यूमिडिफायर एयर में मॉइस्चर बना के रखते हैं जिसकी वजह से बच्चों के लिए सांस लेना आसान होता है और उन्हें खांसी नहीं उठती है। टिप नंबर 5, नेज़ल ड्रॉप्स। ये एक सलाइन ड्रॉप्स होती हैं, ये आप अपने पास ज़रूर रखें अगर आपके पास छोटा बच्चा है तो। मैं अभी भी अपने पास रखती हूँ, इवन ट्रैवलिंग पर भी जाती हूँ तो ये एक मस्ट हैव प्रोडक्ट है। रीज़न इज़, अगर आपके बच्चे की नाक बंद हो गई है और आप ये सलाइन ड्रॉप्स उसकी नाक में डाल देंगे तो नाक तुरंत खुल जाती है जिससे बच्चा अच्छे से सांस ले पाता है और अच्छे से सो पाता है। क्योंकि आपने देखा होगा बच्चा अगर जुकाम है तो मुंह से सांस लेता है, मुंह से सांस लेगा तो अगेन ऑब्वियस है खांसी उठेगी। तो ये ड्रॉप्स अगर आप उसकी नोज़ में डाल देंगे तो नाक उसकी खुल जाएगी, माउथ से उसको ब्रीथ करने की ज़रूरत नहीं है जिसकी वजह से बच्चे को खांसी भी नहीं उठती है। तो याद रखिए, ये नेज़ल ड्रॉप अपने पास ज़रूर रखें।
बट उससे पहले आप अपने डॉक्टर को कंसल्ट करें। जो नेज़ल ड्रॉप आपका डॉक्टर सजेस्ट कर रहा है वही लें, किसी की देखा देखी परचेज ना करें। टिप नंबर 6, शहद आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका बच्चा 1 साल से छोटा है तो डॉक्टर्स मना करते हैं उसको शहद देने के लिए। मैंने भी आरव को नहीं दिया था, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया जब वो 6 मंथ्स का था तो बहुत ज़्यादा उसको ड्राई कॉफ हो गई थी और डॉक्टर की दवाई मैं दे रही थी और उससे भी मदद नहीं मिल रही थी। तो उस टाइम मैंने उसको शहद दिया था और सही में ये काम करता है, बहुत इफ़ेक्टिवली काम करता है। तो आई गेस 1 साल में एक आध बार हम यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि क्या होता है ड्राई कॉफ़ में बच्चा खांसते खांसते बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। और जब दवाई नहीं काम कर रही थी तो मैंने हार के इसको ट्राई किया। शहद जो है बच्चे को बहुत हेल्पफुल रहता है ड्राई कॉफ़ में। तो 1 साल से ऊपर का है तो आप बिना किसी टेंशन के बच्चे को दे ही सकते हैं। और हाँ, अगर 1 साल से नीचे है और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो साल में 1 बार तो आप एटलीस्ट दे ही सकते हैं। आई गेस उसमें कोई हार्म नहीं है। टिप नंबर 7, कफ ड्रॉप्स। मार्केट में बहुत सारे कफ ड्रॉप्स अवेलेबल हैं बच्चों के लिए, लेकिन बिना डॉक्टर से लिखवाए आप इन्हें यूज़ ना करें, क्योंकि इन कफ ड्रॉप्स की थोड़ी सी भी अगर डोज ज़्यादा हो जाए तो बच्चे के लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो आपको क्या करना है, जब आपके बच्चे का ड्राई कॉफ हो रहा है तो आप डॉक्टर से मिलें और उनसे लिखवाएं कि आपको अपने बच्चे को कौन सी कफ ड्रॉप देनी है और उसके बाद ही आप अपने बच्चे को वो दें। टिप नंबर 8, अगर आपका बच्चा 1 साल से ऊपर है तो आप उसको हल्दी वाला दूध दे सकते हैं। हम सब जानते हैं कि हल्दी में बीमारियों से लड़ने की कितनी ताकत होती है। तो अगर आप ड्राई कॉफ़ में अपने बच्चे को हल्दी वाला दूध देंगे तो उसके लिए बहुत इफ़ेक्टिव रहेगा। तो ये हो गई मेरी सारी टिप्स, घरेलू उपचार जिन्हें आप फॉलो करके अपने बच्चे को ड्राई कॉफ़ में निजात दिला सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो, अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें और जितना ज़्यादा पॉसिबल हो पाए शेयर करें।